रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो दोस्तों? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर अफियत से होंगे। इस वीडियो में मैं आपको थ्रॉट इरिटेशन विद कफ के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। यानी दोस्तों, थ्रॉट इरिटेशन विद कफ, गले में जलन के साथ खांसी। यानी दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर किसी इंसान को गले में कोई जलन होती है और उसके साथ एक कफ या फिर खांसी का सिम्टम जो ना वो देखने को मिलता है, तो इसके पीछे कौन सी रीजन होती है और इसके कौन सा होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि अच्छी तरह पेशेंट को इस सिचुएशन से निकालने के लिए अपना रोल प्ले करती हैं। ये तमाम इंफॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। मैं हूं डॉक्टर उमर और आपको अपने चैनल होम्योटेक में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, अगर किसी की कोई क्वेरी है या फिर अगर किसी ने कोई ट्रीटमेंट करवाना है, वो नीचे मेरी ईमेल के ऊपर अपनी अलामत बताकर या फिर अपनी रिपोर्ट सेंड करके अपना ट्रीटमेंट करवा सकता है। दोस्तों, मैं आपको कफ के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा, उसके बाद मैं आपको थ्रॉट इरिटेशन विद कफ के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा, उसके बाद मैं आपको इसकी रीजन के बारे में बताऊंगा, इसकी साइन और सिम्टम के बारे में बताऊंगा, और लास्ट में मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊंगा जो कि इस सिचुएशन से निकालने के लिए बहुत ही अच्छा रोल प्ले करती हैं। इन दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको कफ के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूं। दोस्तों, कफ जिसे हम खांसी भी कहते हैं, ये एक साइन होता है। इन दोस्तों, ये एक डिजीज नहीं होती, ये एक साइन होता है दोस्तों, जो जिस्म के कुदरती दफाई निजाम का एक हिस्सा है। इन दोस्तों, ये एक ऐसा साइन है जो कि जिस्म के कुदरती दफाई निजाम का एक पार्ट होता है। दोस्तों, ये सांस की नाली से बलगम, जरासीम या फिर गैर जरूरी मवाद जैसे टॉक्सिन वगैरह को जिस्म से निकालने का एक अमल होता है। इन दोस्तों, जो कफ होता है ये एक साइन होता है, ये एक डिजीज नहीं होती। दोस्तों, इस कफ के जरिए हमारी जो सांस की नाली होती है, इसके जरिए से बलगम, जरासीम या फिर गैर जरूरी मादे जिसे हम टॉक्सिन कहते हैं, उसको जिस्म से निकालने का ये एक अमल होता है। दोस्तों, जो कफ होता है ये खुद एक डिजीज नहीं होती, बल्कि ये मुख्तलिफ डिजीज की कुछ अलामत जो है ना वो हो सकती है। इन दोस्तों, इस कंडीशन को हम कफ कहते हैं। अब थ्रॉट इरिटेशन विद कफ के बारे में इंफॉर्मेशन देता हूं। दोस्तों, ये गले में जलन या फिर गले में एक खराश के साथ कफ की अलामत जो है ना पेशेंट को देखने को मिलती है। दोस्तों, ये एक आम सा इश्यू होता है जो कि आमतौर पर किसी फ्लू की वजह से या फिर किसी एलर्जन की वजह से या फिर वायरल इन्फेक्शन की वजह से या फिर दोस्तों खुश्क हवा की वजह से दोस्तों देखने को मिलता है। इन दोस्तों, ये सिचुएशन आमतौर पर गले की जो झिल्ली होती है, जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है, उसमें इन्फ्लामेशन या फिर उसमें खराश की वजह से पेशेंट को ये अलामत जो है ना वो देखने को मिलती है। इन दोस्तों, अगर किसी इंसान के गले में जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है उसमें इन्फ्लामेशन हो जाए, उसमें इन्फेक्शन हो जाए, तो उसकी वजह से पेशेंट को एक खराश की सिम्टम देखने को मिलता है, एक जलन जो है ना वो देखने को मिलती है, और इसके साथ पेशेंट को जो अपर एयरवेज है उसमें इन्फ्लामेशन हो जाती है, और इसकी वजह से पेशेंट को एक छोटी सी कफ जो है ना वो देखने को मिलती है। तो इस सिचुएशन को थ्रॉट इरिटेशन विद कफ कहते हैं। अब मैं दोस्तों आपको इसकी रीजन के बारे में बताता हूं कि वो कौन कौन सी रीजन होती है जो कि पेशेंट को इस सिचुएशन में देखने को मिल सकती है। सबसे पहले दोस्तों, मोस्ट इंपोर्टेंट रीजन होती है वो होती है वायरल इन्फेक्शन या बैक्टीरियल इन्फेक्शन। यानी दोस्तों, ये सिचुएशन किसी वायरल इन्फेक्शन की वजह से भी देखने को मिल सकती है या फिर किसी बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से भी देखने को मिल सकती है, या फिर दोस्तों बच्चों में टॉन्सिलाइटिस की वजह से, या फिर अगर किसी को वॉइस बॉक्स में इन्फ्लामेशन हो जाए जिसे हम फेरेंजाइटिस कहते हैं या फिर लेरेंजाइटिस में कहते हैं, तो उसकी वजह से पेशेंट को ये सिम्टम जो है देखने को मिल सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों, किसी फ्लू की वजह से या फिर इन्फ्लुएंजा की वजह से या फिर गले में इन्फेक्शन की वजह से पेशेंट को ये सिचुएशन जो है देखने को मिल सकती है। और उसके बाद दोस्तों, किसी एलर्जन के कॉन्टेक्ट में आने की वजह से पेशेंट को ये सिचुएशन जो है देखने को मिल सकती है, या फिर दोस्तों किसी खुशबू की वजह से या फिर किसी पोलन की वजह से या फिर धुएं से अगर किसी को एलर्जी है तो उसकी वजह से ये सिचुएशन जो है ना पेशेंट को देखने को मिल सकती है। और उसके बाद दोस्तों, एक GERD होता है, जैसे गैस्ट्रो इसोफेगस रिफ्लक्स डिजीज, जिसमें जो मैदे का तेजाब होता है जो ऊपर गले तक आता है, तो उसकी वजह से जो गले की झिल्ली होती है, जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है, उसमें जो है इन्फ्लामेशन हो जाती है, उसकी वजह से पेशेंट को इस सिचुएशन देखने को मिल सकती है। और उसके बाद दोस्तों, ऐसे पेशेंट जो ऐसे अफराद जो बहुत ज्यादा स्मोकिंग करते हो, उसमें भी ये सिचुएशन जो है देखने को मिल सकती है। और उसके बाद दोस्तों, PND जिसे हम पोस्ट नेसल ड्रॉप भी कहते हैं,
उसकी वजह से पेशेंट को इस सिचुएशन देखने को मिल सकती है, जिसकी वजह से नाक की रतूबत जो है ना वो गले के पिछले हिस्से में गिरने से खांसी और जलन की सिचुएशन देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों ये चंद एक पकीलियर रीजन थी जिसकी वजह से पेशेंट को थ्रोट में इरिटेशन होती है और उसके साथ एक कफ का सिम्टम जो ना वो देखने को मिल सकता है। तो अब मैं दोस्तों आपको इसकी कुछ अलामत के बारे में बताता हूँ कि वो कौन कौन सी अलामत होती है जो कि पेशेंट को देखने को मिल सकती है। तो इसमें सबसे पहले दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट अलामत देखने को मिल सकती है वो होती है गले में खराश या फिर जलन, और इसके साथ एक ड्राई कफ, और इसके साथ एक मुसलसल कफ जो ना वो देखने को मिल सकती है, और इसके साथ पेशेंट को बोलने में तकलीफ होती है और सीने में हल्की जलन जो ना वो देखने को मिल सकती है, और इसके साथ निगलने में दिक्कत जो है ना वो देखने को मिल सकती है, गले में खुश्की या फिर एक गले में इरिटेशन जो ना वो देखने को मिल सकती है। तो इस तरह के सिम्टम पेशेंट को देखने को मिल सकते हैं। तो अब मैं दोस्तों आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताता हूँ जो कि बहुत ही अच्छी तरीके से थ्रोट इरिटेशन विद कफ के केस में पेशेंट को कवर अप करती हैं। दोस्तों इसमें सबसे पहली मोस्ट इंपोर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है वो है बेलाडोना। दोस्तों बेलाडोना ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब पेशेंट को रात के वक्त ये कफ की ज्यादती देखने को मिलती हो और उसमें एक हल्का फोड़े जैसा दर्द जो ना वो देखने को मिलता है, तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन बेलाडोना बहुत अच्छा वर्क करती है। इसके बाद नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है वो है लेक्सिस। लेक्सिस ऐसे केस में बहुत अच्छा वर्क करती है जब पेशेंट को क्रोनिक जो है ना वो गदूदों में इन्फ्लामेशन हो, जो उसके लिम्फेटिक ग्लैंड है उसमें इन्फ्लामेशन हो गई हो और वो पेशेंट लंबे अरसे से जो गदूद हो उसमें स्वेलिंग देखने को मिलती हो और इसकी वजह से पेशेंट को एक हल्का सा फीवर जो ना उसकी कफिया देखने को मिलती हो और उसके साथ पेशेंट को एक कफ का सिम्टम देखने को मिलता हो, तो ऐसे केस में होम्योपैथिक मेडिसिन लेक्सिस बहुत अच्छा वर्क करती है। दोस्तों इसके अलावा भी कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि एज पर सिम्टम या फिर एज पर डायग्नोस के बाद रिकमेंड की जाती हैं जो कि थ्रोट इरिटेशन विद कफ के केस में पेशेंट को बहुत अच्छे तरीके से कवर अप करती हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी अब सबसे गुजारिश है कि वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन लाजमी दबाएं। थैंक यू, अल्लाह हाफिज।